ये मालिक ने अपने डॉगी के लिए क्रिसमस का एक छोटा सा सरप्राइज लाया। शुरुआत में वो थोड़ा घबराया हुआ था, कहीं बड़ा डॉगी उसे अपनाएगा भी या नहीं। लेकिन जैसे ही दोनों की मुलाकात हुई, सब कुछ बदल गया। बड़ा डॉगी पास आया और उसने नन्हे पिल्ले को हल्के से छुआ, जैसे उसे अपनी आंखों पर यकीन ही नहीं हो रहा हो। और फिर बस उसी पल दोनों खेलने लगे। एक ही बिस्तर, एक ही खिलौने और एक ही कटोरे से खाना खाने लगे। जहाँ एक जाता, दूसरा पीछे पीछे आ जाता। दोनों सुबह से शाम तक खेलते, जैसे दुनिया में और कुछ मायने ही नहीं रखता हो। ऐसा लगा मानो बड़ा डॉगी ये भूल गया हो कि वो बड़ा है और वो फिर से खुद एक छोटा पपी बन गया हो। आज दोनों बड़े हो चुके हैं, लेकिन जब वो एक दूसरे को देखते हैं तो अब भी वही दो प्यारे पपीज नजर आते हैं, जिन्हें उस दिन एक सच्चा दोस्त मिल गया था। और अगर ये कहानी आपके चेहरे पर मुस्कान ले आई हो तो इनके लिए एक लाइक जरूर कीजिएगा।